अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसा कि सब भाई जानते हैं जुल्फी होंडा स्पेशलिस्ट ये 125 आपको पता मैंने तैयार किया है। काफ़ी कस्टमर भाई थे, वो कह रहे हैं कि भाई ये ना दाना रह जाता है इसके अंदर, तो ये पॉलिश इसको मारनी पड़ती है। अब आपको दिखाते हैं पॉलिश कौन सी आपने मारनी है तो कौन सी लगानी है। ये कॉस्मिक पॉलिश है, ये आपको दिखाते हैं। बड़ी मज़े की पॉलिश है और कम से कम साल निकाल जाती है। सब भाई अपनी बाइकों के लिए, गाड़ियों के लिए ये पॉलिश लेके आए, सबको मज़ा आएगा। ये आपने ज़्यादा नहीं लगानी, सिर्फ इतनी सी पॉलिश लगानी है। तो ये देख सकते हैं सब भाई, ये पॉलिश होगा, ये इस तरह होगा कि जैसे जेन्युइन टेंगीटा पे खड़े हैं। ये है जेन्युइन ही, लेकिन अभी पेंट वगैरह हुआ है, इस वजह से आपको लग रहा है कि इसके अंदर दाना है। वो इंशाल्लाह आपको दाना वगैरह सारा ख़त्म करके दिखाते हैं। तो सब भाई देख सकते हैं पॉलिश वगैरह पूरी टैंकी को हो गई है। अभी हम 5 मिनट बाद इसको उठाएंगे पॉलिश को, तो पॉलिश बिल्कुल धीरे धीरे हो जाएगी। और कपड़ा आपने लेना सूती, जो पॉलिश को उठाए, पॉलिश के अंदर ना घुस जाए। चलो ये 5 मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं सब भाई पॉलिश की कंडीशन। माशाल्लाह आपको बड़ा ही मज़ेदार लग रहा होगा। चेक करें, जिस तरह कपड़ा लगी जा रहा है माशाल्लाह। टैंकी का डोब चेक करें, शाइन चेक करें। पॉलिश सस्ती सी है। सब भाई को मैं रिकमेंड करूँगा कि पॉलिश जो है ना आप अपने घर में ला के रखें। सर्विस स्टेशनों वालों ने भी इसी तरह की रखी होती है, वो हल्की सी लगाते हैं तो आपसे पैसे अच्छे चार्ज कर लेते हैं। उतने में आप समझ लिया आपकी पॉलिश आ जानी है अपनी जाती। माशाल्लाह टैंकी आप चेक कर सकते हैं सब भाई, टैंकी लग रही है कि बिल्कुल लश कंडीशन में है। अभी ये पॉलिश वगैरह लगी है, ये आप देख सकते हैं। तो ये टैंकी चेक करें, रिजल्ट चेक करें माशाल्लाह। फाइनल अभी जब होगी वो भी आपको दिखाएंगे। वो 15 जो है वो भी अभी साफ़ हो रहा है सारा, अभी उसको भी पॉलिश हमने करना है। तो किसी भी भाई ने पॉलिश हमसे लेनी हो या किसी भी चीज़ का पूछना हो तो वो हमसे रब्ता कर सकता है। जुल्फी होंडा स्पेशलिस्ट, ये माशाल्लाह हमारी दुकान का मोनोग्राम है। हम बाइकें वगैरह रिस्टोरेशन भी करते हैं और साथ रिपेयर भी करते हैं। किसी भाई ने काम अच्छा करवाना वो हमसे रब्ता कर सकता है। थैंक यू, शुक्रिया।